दिया हूँ, इसको भी टाइट कर देता हूँ। अभी रेड को बीच में दे देता हूँ, रेड को बीच में दे दिया हूँ। और जो भी कमेंट बटन में बजा है इसको ऊपर में दे देता हूँ, ऊपर से दे दिया हूँ। इस तरह से दिला वाले का येलो को ऊपर दे दिया, जो रेड का उसमें बीच में दे दिया और ब्लैक को नीचे में दे दिया हूँ। अभी इसको टेस्ट करूँगा। अभी इसको स्विंग पे टेस्ट कर रहा हूँ पहले। देखो हमारा पंखा पूरी तरह से चालू हो गया है, साउंड देने आ रहा है। बेरिंग के लिए थोड़ा प्रॉब्लम था, थोड़ा हल्का साउंड आ रहा था, इसलिए हम लोग बेरिंग को चेंज कर दिया है। आप भी इस तरह से पंखा को रिपेयर कर सकते हैं घर बैठे बैठे आसानी से। पूरा आसान है पंखा बनाना। इस तरह से आप भी पंखा का रिपेयर कीजिए, बेरिंग की तरह चेंज किया है, इस तरह से आप भी चेंज कीजिए।